हेलो व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे। आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल रूपश्री लेडीज टेलर में। आज मैं आप लोग के साथ बोटनिक में बहुत ही खूबसूरत सा ब्लाउज का बैकनेक डिजाइन शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए मैं वीडियो बनाना शुरू करती हूँ। वीडियो पसंद आएगा तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल को ऑन कर लीजिए, ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए।
उम्मीद है ब्लाउज डिज़ाइन आपको पसंद आया होगा। डिज़ाइन पसंद आया होगा प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो मिलते हैं हम आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू।